कर रही हैं? ऑरेंज डे। अनफा, व्हाट आर यू डूइंग? व्हाट इज अनफा डूइंग? ओके, टेल मी अबाउट। आपको पता है कि ऑरेंजेस में कौन सा विटामिन सबसे ज्यादा होता है? ऑरेंजेस किस किस को पसंद है? Who like oranges? Okay, मुदस्सिर, you like orange? आपको भी पसंद है ऑरेंज? ओके, आप लोग ऑरेंज कैसे खाते हैं? ओह! क्या हुआ? अब्दुल्ला, आपको ऑरेंज पसंद है? क्या पसंद है आपको ज़ैनब? ऑरेंज? यहाँ क्या हो रहा है? आप लोग ऑरेंज जूस शेयर कर रहे हैं? किस किसने शेयर किया? अनफा, किसके साथ शेयर किया आपने? अनफा, किसके साथ शेयर किया आपने? ओह, कैसा था ऑरेंज जूस? आपने ऑरेंज जूस पिया था ना? कैसा था? कैसा था अनफा? टेस्टी था? ऑरेंज टेस्टी होती है या नहीं? टेस्टी होती है ना? कौन कौन ऑरेंज को लाइक करता है? हैंड रेज करें। ओके, किस किस के घर में ऑरेंजेस हैं? ओह, सबके घर में ऑरेंज है। हाँ, कहाँ पड़े हैं? किस जगह रखे हुए हैं मामा ने? मामा ने ऑरेंज कहाँ रखे हुए हैं? ओह वाओ, आपकी मामा ने ऑरेंज कहाँ रखे हुए हैं? ओह, आपकी मामा ने कहाँ ऑरेंज रखे हैं? ओके, बट मैं तो ऑरेंज पता कहाँ रखती हूँ? किचन की शेल्फ पे। आप लोगों को आज मजा आया? आर यू एंजॉयिंग? अब मुझे बताएं, हमारे पास यहाँ पे डिफरेंट टाइप्स के थिंग्स हैं ऑरेंज से रेलिवेंट, और आप लोग क्या लाइक करेंगे?